दोस्तों राम राम। मैं हरित आयुर्वेदा चैनल में आपका स्वागत करता हूं और हम आज बताएंगे आपको दूधी के बारे में। जो ये पौधा आपको दिखाई दे रहा है ये दूधी का पौधा है और ये बड़ी दूधी है। इसके बहुत ही फायदे होते हैं। जैसे ये इसका दूध निकलता है, इसका आपको दिखाई दे रहा होगा, तो इसलिए इसको दूधी बोलते हैं। दोस्तों ये दो तरह की होती है, एक छोटी दूधी और एक बड़ी दूधी। तो आपको यदि इसमें कोई भी आपकी शारीरिक कमजोरी होती है या धातु वगैरह की कोई भी दिक्कत होती है और कोई भी दिक्कत आती है आपको, तो ये बहुत ही लाभप्रद होती है।